morning students. Today we are going to read out a poem from your course book Laughing Song. Okay, here Laughing Song, and this poem was written by William Blake. Who has written the poem? William Blake. This poem is all about the nature and the song which was created by the children. So I am reading out the poem. You look at your book. When the green woods laugh with the voice of joy. Okay. Here the green woods, मतलब green woods क्या होते हैं? Trees. ठीक है. जो wood होता है वो green color का है, मतलब वो tree के बारे में बता रहा है. And the dimpling stream runs laughing by. Green trees हैं, उनके साइड में एक स्ट्रीम झरना बह रही है और वो बहुत खुश होके लहर मार के बह रही है. When the air does laugh with our merry wit. Merry wit. Here the merry wit. What is the meaning of merry wit? Merry wit मतलब happy conversation. किसी के साथ हम बहुत प्यार से बात करते हैं, खुश होके बात करते हैं, तो उसको बोलते हैं merry wit. And the green hill laughs with the noise of it. ठीक है, जो लहर और झरने की निकल रही है पेड़ के करीब से और उसकी जो साउंड, ठीक है, जैसे नदी का जल का जैसे मतलब बहती है, तो अगर हम लोग शांति से उसकी मतलब उसको सुनेंगे तो कुछ कल जैसे आवाज करती है. तो उसकी आवाज से उसके पास में जितने भी पहाड़ थे, हिल्स थे, वो भी खुशी से हंस रहे थे. When the meadows laugh with the lively green. meadow का मतलब क्या है? ग्रासी लैंड, जहाँ पे बहुत सारे ग्रीन ग्रासेस होते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं meadow. ठीक है. When the meadows laugh with the lively green. Here the sentence here written in blue letter, the meadow laugh with the lively green. उसका मतलब क्या है? साइड के बॉक्स में वहां पे कुछ मीनिंग्स दिए गए हैं, उसका मतलब वहां पे लिखा है. उसका मतलब है the open grass in land seems to laugh when its green grass sways. ठीक है, जैसे बहुत बड़ी फील्ड है, वहां पे थोड़े बड़े बड़े घास उगे हुए हैं और जब हवा चलती है वो घास एक साइड की तरफ, एक ही तरफ लहर मार के सो जाती है. तो ये जो मूवमेंट होता है ये खुशी का मूवमेंट होता है और उससे उनकी हंसी दिखने लगती है. एंड द ग्रास ओवर लाफ्स इन द मेरी सीन. और ये जो सीनरी क्रिएट होती है उस वक्त, उसमें जो ग्रास ओवर जानते हो, ग्रीन कलर की होती है ग्रास और वो जंप करते रहती है, तो वो उस घास के ऊपर जंप करके उड़ रही है और बहुत खुश है और उसके मतलब एटमॉस्फेयर से लगता है कि वो बहुत खुशी से हंस रही है. When Mary and Susan and Emily with their sweet round mouth sing ha ha hey. तो उस समय वहां पे 3 बच्चे भी रहते हैं. कौन? मैरी, सुसान एंड एमिली. वो भी उस एटमॉस्फेयर में, उस एनवायरनमेंट को एंजॉय कर रहे हैं और अपना मुंह खोल के खुशी से गा रहे हैं हा हा ही. When the painted birds laugh in the shade. painted bird मतलब जैसे कोई बर्ड को हम कलर किए, बहुत ब्राइट कलर का बर्ड होता है, ब्राइट कलर की पक्षी होती है, तो उसको यहाँ पे उसका नाम दिया गया है पेंटेड बर्ड्स लाफ इन द शेड. शेड मतलब यहाँ पे छाया में बैठ के कोई एक ब्राइट कलर की बर्ड खुशी से गा रही है या फिर खुश होके हंस रही है. Where our table with cherries and nuts is spread. Come live and be merry and join with me to sing the sweet chorus of ha ha hey. तो जो वो बर्ड्स थी वहां पे बैठी है और ये 3 बच्चे जो गए थे, कौन? मैरी, सुसान एंड एमिली, वहां पे अपना टेबल बिछाए हैं. जैसे टेबल के ऊपर कुछ नट्स गिरा है, वहां पे ब्राइट कलर के बर्ड्स आके छाया में बैठ के हॉप कर रहे हैं, जंप कर रहे हैं, उड़ रहे हैं, गा रहे हैं. तो
पास आओ, मुझे ज्वाइन करो, इस ग्रीन एनवायरनमेंट को एंजॉय करो, उसकी खुशी को एंजॉय करो और खुशी से गाओ। क्या गाओ? हा हा ही। ठीक है। Here in the box there are some meanings which is written in blue color and the meanings are given there. You have to learn. Okay, and you have to learn 4 lines from this poem, this laughing song. You have to learn 4 lines and read out the poems 1 times, 2 times, 3 times and try to understand it. What is this poem tells us? क्या बताती है? हमारे एनवायरनमेंट के बाद में बताती है, ग्रीन एनवायरनमेंट के बाद बताती है, जो ग्रीनरी के बारे में बताती है, जो हर कोई एंजॉय करता है। सुबह सुबह का जो एटमॉस्फेयर रहता है, कहीं पर हम लोग जाते हैं, पार्क में जाते हैं, कहीं बगीचे में जाते हैं जहाँ पे बहुत सारे घास पेड़ होते हैं, वहाँ पे जाते हैं, तो वहाँ जाने के बाद हमें उस तरह का फील होता है, लाफिंग साउंड, जैसे हर कोई गा रहा हो, पक्षी हो, बर्ड्स हो, ट्रीज हो, लीव्स हो या फिर ग्रासेस हो या नदी हो, झरना हो, उससे लगता है जैसे हर कोई खुशी से गा रहा हो। इसीलिए इस पोएम का नाम दिया गया है लाफिंग सॉन्ग। तुम लोग 1-2 बार इस पोएम को पढ़ना है और इसके 4 लाइन्स याद भी करनी है। एंड हु इज द पोएट ऑफ दिस पोएम? पोएट का नाम क्या है? विलियम ब्लेक। ओके, go through the poem properly and learn the meanings also, which is given in this box. You have to learn and learn 4 lines. Any paragraph you can learn 4